नमस्कार दोस्तों। तो एक और टॉपिक मोटरसाइकिल से रिलेटेड, दैट इज़ दिस टाइम इट इज़ सेफ्टी, और वो है यार ये राइडिंग बूट्स। तो मेरा राइडिंग बूट के बारे में क्या एक्सपीरियंस है मैं बताता हूँ। राइडिंग बूट की कुछ बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं जिसमें आपका हार्ड टो होना चाहिए, बहुत हार्ड टो होना चाहिए। मेरे हिसाब से प्रोटेक्शन की अगर बात करें तो उनको फुल लेंथ होना चाहिए, यहाँ तक होना चाहिए। शिन प्रोटेक्शन होनी चाहिए, हार्ड एंकल प्रोटेक्शन होनी चाहिए। कुछ में यहाँ पर स्टील से भी कवर होता है तो उसे होना चाहिए। अब बात करते हैं कि यार मार्केट में ना बहुत सारे 8,000, 10,000, 12,000, 5,000 रुपये के राइडिंग बूट्स आते हैं। मैंने बहुत सारी कंपनियों के देखे हैं, नाम मैं किसी को नहीं लूँगा, वो गुड फॉर नथिंग है।